गाइस पिछले 1 घंटे से लाइट नहीं था और ये जो चिक्स है वो दबने की वजह से शायद मर गया है। और अभी लाइट आ चुका है। एक बार फिर से पूरे फील्ड को देख लेते हैं, कहीं एक आँख और चूजा तो नहीं ऐसे दब के कहीं मरा पड़ा है। एक बार देख लेते हैं अच्छे से। एक यहाँ पे दिखाई दे रहा है, शायद ये दब गया है या फिर नहीं दबा नहीं है, ये जिंदा है। ये पलट गया दोस्तों, इसको सीधा कर देते हैं। इसकी भी मोटिलिटी शायद हो जाएगी, लेकिन हो सकता है ऐसा ठीक रहे।